सिद्धार्थ शुक्ला को देखकर देवोलीना का मुंह खुला का खुला रह गया। आखिरकार क्यों, चलिए बताऊंगी इस वजह क्या है इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। अगर आप सभी को याद होगा बिग बॉस सीजन 13, तो बिग बॉस सीजन 13 में देवोलीना जो है वो अंदर ही अंदर सिद्धार्थ शुक्ला को काफी पसंद करती थी, काफी बार उनके साथ फ्लर्ट करती हुई नजर आई थी। अब ऐसे में जब हैंडसम हंक की बिग बॉस 14 में एंट्री हुई, वैसे ही देवोलीना भट्टाचार्य जी का जो मुंह है वो खुला का खुला ही रह गया। बिल्कुल शॉक में चली गई और देखकर आपको बता दूं कि उन्हें बहुत अच्छा लगा होगा, क्योंकि आफ्टर ऑल बिग बॉस सीजन 13 के खत्म होने के बाद देवोलीना भट्टाचार्य जी आज जाकर सिद्धार्थ शुक्ला से मिली हैं। ऐसे में जहां अर्शी खान ने भी ये इच्छा जाहिर की थी कि वो सिद्धार्थ शुक्ला से मिलना चाहती हैं, वहीं सिद्धार्थ शुक्ला की एंट्री हो ही जाती है। अब ऐसे में घर वाले तो सुपर एक्साइटेड दिखते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो रिएक्शन कैप्चर हुआ है वो देवोलीना का हुआ है, क्योंकि देवोलीना सबसे ज्यादा एक्साइटेड हो गई और उनका मुंह खुला का खुला रह गया सिद्धार्थ को देखते ही। अब ऐसे में देखना है कि आखिरकार आज सिद्धार्थ शुक्ला देवोलीना को क्या कुछ सजेशंस देते हैं घर के अंदर के लिए, और क्या कुछ होगा सिद्धार्थ और देवोलीना के बीच बातें, ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा। आफ्टर ऑल सिद्धार्थ शुक्ला इतने हैंडसम हंक है ही कि आखिरकार हर किसी का दिल उन पर आ ही जाता है, ठीक उसी तरीके से जैसा देवोलीना को का भी दिल कहीं ना कहीं सिद्धार्थ पर आ ही गया था बिग बॉस सीजन 13 में भी। और उनकी तो बात ही अलग है। शहनाज और सिद्धार्थ की अगर बात करें तो उनका तो लव केमिस्ट्री जो है वो ऐसा लगता है मेंट फॉर ईच अदर है। गाइस, क्या कहना है आपका देवोलीना के इस रिएक्शन पर? कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।